एक दिन एक जंगल में एक शिकारी आया। शिकारी ने अपने जाल को बिछाया। जैसे ही शिकारी को जाल बिछाते हुए खरगोश ने देखा, वह अपने दिमाग में आइडिया सोचने लगा। जैसे आइडिया सोचा, वह शिकारी से कहा, भाई आपको कोई उस गुफा की तरफ से बुला रहा है। शिकारी ने गुफा की तरफ से दौड़ा। जैसे गुफा की तरफ गया, तभी गुफा में से शेर की गर्जने की आवाज़ आई। शिकारी ने अपने सारे सामान को उठाया और जंगल से बाहर भाग गया। और खरगोश ने इस चालाकी के साथ सभी छोटे जानवरों की जान बचा ली। आप लोग बताइए खरगोश के बारे में क्या कहना चाहते हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए खरगोश की चालाकी के बारे में।